Welcome back friends, आई याज सीखते हैं नोस से लिलेटेड कुछ और idioms और first है, have a nose for, जिसका मेनिग होता है सौभाविक परतिभा होना या जन्म से कोई quality होना वेदिका एंड प्रग्या claim that they have a nose for singing वेदिका और प्रग्यास बात का दावा करती है कि उनके अंदर बच्पन से ही, पहले से ही, natural quality है singing की उसके बाद second, keep one's nose to the grindstone मतलब कोलू के बैल की तरह जुटे रहना, बहुत मेहनत करना Example, for seven months, नैनिका kept her nose to the grindstone to pass this examination साथ महीने तक नैनिका ने अपने आपको कोलू के बैल की तरह जुटाए रखा, इस exam को पास करने के लिए मतलब बहुत मेहनत की Third one is, as plain as the nose on face मतलब बहुत spust हो जाना Police has solved the mystery of the murder Police ने murder case की mystery को solve कर दिया है Now everything is as plain as the nose on face अब सब कुछ बिल्कुल साफ हो गया है कोई doubt नहीं रह गया है, सब को पता चल गया है कौन murder था, कैसे murder हुआ सब बातें सबस्ट हो गई है Next, nose around मतलब ताग जाग करना Rimmie caught Amishi nosing around in her room मतलब Rimmie ने Amishi को अपने room में ताग जाग करते भी पाया मतलब Rimmie ने देखा कि Amishi उसके room में कुछ ताग जाग कर रही थी उसके पीछे चोरी चुपके कुछ देख रही थी Next one is To follow once nose यहाँ पे once रह गया once own nose To follow once own nose मतलब अपने हिसाब से चलना तो Neelab was quite confused so his father advised him to follow his own nose Neelab अपने पढ़ाई में या किसी भी चीज़ में बहुत confused था इसलिए उसके पिता ने उसे सला दी कि वो अपने अनुसार काम करें अपने हिसाब से चले अपने हिसाब से चले Thank you